जो कि फिलहाल अभी हम लोग ऊपर से नीचे उतर चुके हैं, ठीक है ना गाइस। अरे उधर भी पढ़ाई होता है, लिखाई पढ़ाई लिख कर दिया। फिलहाल अभी उधर चलते हैं, उन्हें पढ़े ना उस साइड, और पहले उन्हें पढ़ा कर देखते हैं क्या सीन है क्या नहीं, उसका बाद पता चलेगा, ठीक है गाइस। हाँ भाई, तो हम लोग जितना कोई भी साथ में गए सब पढ़ाई करते थे, और हम लोग पढ़ाई करते थे कहाँ पता है, हम यहाँ करते थे और यहाँ करते थे, ठीक है ना गाइस। हम लोग इधर के कंट्री में केवल पढ़ाई किए, उसके बाद गाइस एक स्कूल है वहाँ खाली जो कि ऊपर से दिख रहा था गाइस, जो कि आप सभी को एक बार नहीं दिखाया। और फिलहाल तो अभी सब बात को छोड़ते हैं, उन सब बात को छोड़ते हैं और चलते हैं। अबे ये रस्सी जो है ना गाइस, 4-5 साल हो गया गाइस जब से थे ना गाइस, आज का है ये गाइस। जिस टाइम हम पढ़ते थे ना गाइस उस टाइम का ये रस्सी है गाइस, जो कि अभी जाते हैं गाइस। और आधा से ज्यादा ना गाइस 1 क्लास गाइस, यहाँ पर बहुत पढ़ाई किए हैं हम गाइस। हम लोग का यादगार है गाइस, यादगार है हम लोग का गाइस, समझ रहे हो ना। कहाँ दिखाओ तुम्हारी दूरबीन। हेलो भाई, हेलो भाई, हेलो हेलो, कृपया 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 गाइस यही जगह कृपया गाइस देखते हैं इसका माहौल कैसा है। जैसे कि यहाँ का भी हालत बहुत बुरी तरह से हो गया है। मैं बोलना चाहता हूँ ना गाइस, यहाँ पर बहुत बुरी तरह से बहुत ही बुरी तरह से हालत हो चुका है। इधर गाइस यहाँ भी रूम में घुसते रहे। यहाँ का हालत जो है ना गाइस, यहाँ पर कुछ घाट का बाल नहीं मिल रहा है, पीट के दे बटुआ बटुआ इसको उठा अगर कुछ मिल जाए तो अच्छा बात है गाइस, ना मिले तो भी अच्छा बात। हम लोग मतलब वैसा कोई मोटिवेशन नहीं है हम लोग का, जो कि हम लोग का वैसा कोई मतलब नहीं है गाइस। बस देख रहे हैं, यादगार को देखने आए थे कि मेरा यादगार कैसा है, हम कैसा रास्ते से क्या थे, ठीक है ना बस। और कोई सा माहौल नहीं गाइस, जो कि अभी हालत का रूम का हालत ना गाइस। अब जाते हैं वहाँ, ठीक है ना। उसका बाद ऊपर चढ़ने के लिए 5 दिख रहा है, 5 नंबर। फिलहाल के लिए तो क्या ही बोले, ऊपर जाने के लिए गाइस कोई रास्ता उस्ता होगा नहीं, जो कि गाइस ऊपर जाने के लिए अबे तो ऊपर चढ़ेगा कैसे आदमी? तो 5 नंबर में क्या करते हैं? तो गाइस यहाँ पर चढ़ने के लिए कोई रास्ता नहीं है गाइस, कैसे हो सकता है? देख रहे हैं ना सर, यहाँ पर बहुत ही गंदा हालत हो चुका है। बाथरूम का हालत जो है ना बहुत ही बेकार हो चुका है। देख रहे हो ना, पूरा हालत खराब हो गया है गाइस, पूरा हालत, पूरा जितना है ना गाइस, पूरा हालत खराब है यहाँ का। पूरा जिधर बाथरूम सब शीशा टूटा है गाइस। अभी तक जितना मैंने दिखाया गाइस सब
शीशा को। और फिलहाल चलते हैं आगे रूम। आम देखो सर फिलहाल चलते हैं वहाँ देखते हैं। ये तो बाथरूम है गाइस, ये तो बाथरूम है, ठीक है ना। ये बाथरूम है, यहाँ पर जाके कोई फायदा नहीं। चलते हैं आगे की ओर, उधर देखते हैं। आर्मी सर का पैजामा टंगल है जो कि गाइस क्या ही बोल सकते हैं। वो लोग रहते थे तो बहुत ही मुश्किल झेलते थे यहाँ पर। और अभी हम लोग को दिक्कत होता है जो कि टिकट वाला सब नहीं है, तो यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है। रात में मान के लौड़ा क्या ही बोले, क्या ही झाँट बोले निकल लोड़ा। अब यहाँ जाके देखते गाइस, पहले हम लोग चोर रहते थे कैसे। ये वाला पाइप के खोले पर ये वाला पाइप बहुत बड़ा रह रहे हैं से जो कि फिलहाल देख रहे हैं गाइस। फिलहाल जो अभी हम चाय पिएगा। आप देखते हैं यहाँ का रूम। यहाँ का रूम कुछ ऐसा है कि अभी यहाँ पर पढ़ाई होता है जो होता था। और यहाँ में पढ़ाई होता था, क्योंकि मैंने बताया कि हम लोग यहीं पर पढ़ाई करते थे। और जो कि यहाँ भी पढ़ाई होता है, твоя обещание यहाँ पे वहाँ भी अगर खुला होगा तो यहाँ भी पढ़ाई करते थे, यहाँ भी पढ़ाई करते थे, ठीक है ना गाइस। जो कि यहाँ पर जानते हैं। और ये रूम का हालत जो दिखाते हैं आप Стал я жить все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, ты же знала, что меня теряла. Я потекал по столу, бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал с неба последний шаг. Ты звезды между нами, как будто до меня. Я каждый раз рада не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты пожалел моя. जो कि मेन सर रहते थे ना, जो यहाँ पर रहते थे। और अभी जो फिलहाल लगा, हमको जितना तक लगता है यहाँ पर कुछ ना कुछ बहुत ही सीक्रेट चीज़ होगा गाइस, बहुत सीक्रेट चीज़ होगा हमको लगता है, जो कि हम देखते हैं। इधर से तो बंद है, इसका अंदर जो रूम हमको लगता है बाहर की ओर चलने का कोशिश करते हैं। यहाँ से बाहर जाने का कोशिश। और आगे का कुछ व्यू ऐसा है, ऐसा। और ऊपर का आप सभी को तो दिखाए ना गाइस कैसा व्यू था। पता है गाइस, जब ठंडा का मौसम था ना, जो
ठंडा का मौसम यहीं पर बैठते थे। पढ़ाई हो रहा था। और पता है गाइस वहाँ पर से मैं मियाँ गप मियाँ गप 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 गप।